अरे ओ नालायक, कब तक सोएगा? सुबह हो गई है। जा, आज मेरे लिए एक बोलने वाला तोता लेकर आ। ठीक है अम्मी, आज आपको खुश करके ही लौटूंगा। मेरी अम्मी मुझे कमजोर समझती हैं, आज उन्हें साबित कर दूंगा। अरे वाह, बोलने वाला तोता मिल गया। अम्मी देखो, मैं आपके लिए तोता लाया हूँ। शाबाश बेटे, आज तूने मेरा दिल जीत लिया। अम्मी के लिए इंस्पायर हब स्टोरी को सब्सक्राइब करो।